craftsmen lead from the front, while children from the slum schools set an example in a unique initiative of the promoting tax culture. Officers of Income Tax Department in Ludhiana have voluntarily paid tax ranging from rupees 1000 to rupees 10,000 each over and above their due taxes as the contribution to nation building. The officials state that they are waiving the right to get refund of this amount, as it would otherwise be refunded to them automatically by the CPC Bangalore. They have claimed that the extra tax paid by them would be their contribution to nation building over and above their due tax. At the press conference at the Income Tax Office in the Ludhiana, the CCIT Ludhiana, Binay has stated that the officers of the Income Tax Department had decided to pay more than their due tax to convey to the assessors that not only was the Income Tax Department discharging its statutory obligations of collecting taxes and providing taxpayer servicing, but was also ready to step ahead and lead by the personal example. More than 15 lakh excess in Ludhiana reasons had failed income tax return this year, showing income of below rupees 5 lakhs. This number was slightly higher than last year. It means that year after year, there are a large number of SS who are availing facilities and rights as citizens, including enjoying the protection of the security forces, guarding our borders and other national infrastructures without making any tax payment to fund the infrastructures and facilities they were using. He said that even a marginal payment of a little more than rupees 400 per month by this 15 lakh excess alone could result in contribution of rupees 750 crores per year. The national exchequer, another unit development today, was a two class for student of a school for slum children in Ludhiana that the officers of Income Tax Department have been visiting under their slum to scholar scheme brought demand draft of rupees 1000 each to the Income Tax Department. As tax Khushi, a girl whose father is a tailor and mother works in factory in Ludhiana, and Deepak, son of painter, from deposit made from their pocket money saving in their bank account, as they have learnt about income tax and its role in national development from our officers. मैंने जब मैं अपने पैसे जब पॉकेट मनी मिलती थी तो हम पॉकेट मनी को अपने पिगी बैग में डालते थे, तो फिर हमारे चेयरमैन सर जी ने हमारा बैंक अकाउंट खुलवाया, फिर इसी से हमारा आयकर में योगदान दिया। अब कहाँ से कौन से स्कूल में पढ़ते हैं? माँ शारदा विद्यापीठ स्कूल ब्रांच मुंडिया। और आपने किसने करने को कहा, ऐसे किसे लेना, क्या मुद्दा? आज हमारा देश और हमारा डिपार्टमेंट, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, सभी एक बदलाव के दौर से गुजर रहे हैं, डेवलपमेंट के दौर से गुजर रहे हैं और काम करने के तरीके को बदलने के दौर से गुजर रहे हैं, जहां हम कोशिश कर रहे हैं कि असेसी को बिना बुलाए हुए, असेसी को बिना ट्रैवल किए हुए उसकी असेसमेंट और उसकी सर्विसेज दी जा सकें। पर हम ये देखते हैं कि इसके बावजूद हमारे बहुत से ऐसे असेसीज हैं, कर दाता हैं, जो अपना टैक्स नहीं भर रहे हैं। हमारी कोशिश चलती रही है उनसे टैक्स इकट्ठा करने की, लेकिन आज दो खास पहलू मैं सबके साथ शेयर ये करना चाहता था कि पिछले कुछ दिनों में हमारे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के अफसरों ने खुद उनकी जितनी टैक्स ड्यू है उससे ज़्यादा एडवांस टैक्स भरा है, क्योंकि हम अपने करदाताओं को कहते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा भरो। उसकी पहल हमारे अपने अधिकारियों ने की है कि जितना उनका टैक्स बनता है, जितना उनका टैक्स टीडीएस में कटता है, उतना ही नहीं उससे ज़्यादा उन्होंने टैक्स भरा, और ये कह रहे हैं कि ये टैक्स हमें रिफंड भी नहीं चाहिए, ये हम टैक्स अपने देश की अर्थव्यवस्था के लिए दे रहे हैं। ये तो एक पहली नई एक पहल हुई। दूसरी जो एक पहल हुई जिसकी हमें बहुत खुशी है
कि लुधियाना के स्लम्स के कुछ बच्चों के जो स्कूल्स हैं, वहाँ के बच्चों ने जिन्होंने सेविंग की आदत शुरू की थी अपनी पिगी बैंक के थ्रू, और उन्होंने फिर अपने बैंक अकाउंट खोले थे, उसमें से कुछ बच्चे आज इनकम टैक्स के नाम का डिमांड ड्राफ्ट लेकर आए कि वो भी इनकम टैक्स देना चाहते हैं, वो भी देश की अर्थव्यवस्था में कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं। हालांकि वो टैक्स पेयर्स नहीं हैं, बच्चे हैं, टैक्स लिमिट्स एग्जम्पशन लिमिट्स से उनकी बहुत कम होगी आय, लेकिन फिर भी वो टैक्स कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, क्योंकि हमारा डिपार्टमेंट उनके साथ बातचीत करता रहा है, उनको देश के बारे में, अर्थव्यवस्था के बारे में और टैक्स की अहमियत के बारे में बताता रहा है। तो ये बातें मैं अपने लुधियाना रीजन के 17,62,000 से ज़्यादा जो टैक्स पेयर्स जिन्होंने रिटर्न फाइल की हैं उनसे शेयर करना चाहता था, क्योंकि हमें इस बात की चिंता है कि इन 17,62,000 में से 15,00,000 ऐसे लोग हैं, करदाता हैं, जिन्होंने 5,00,000 से कम की रिटर्न फाइल की है, और इसका मतलब है कि वो करीब करीब बिना किसी टैक्स की कंट्रीब्यूशन के उन्होंने अपनी रिटर्न फाइल की है। उससे उनको सर्विसेज मिलती होंगी, वीज़ा लगाने के लिए रिटर्न फाइल करने पड़ते होंगे, कोई लोन लेने के लिए रिटर्न की कॉपियां फाइल करनी होंगी, ये सारी चीज़ें वो कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने आयकर नहीं भरा है। तो मेरा ये सोचना है कि अगर हम बिना आयकर भरे हुए और सरकार से सारी सेवाएं लेते हैं और सरकार और देश हमारे लिए सारी चीज़ें करता है, तो हमारा कुछ फ़र्ज बनता है कि हम कुछ ना कुछ टैक्स भरें। और अगर हम सिंपल कैलकुलेशन करेंगे कि ये 15,00,000 जो टैक्स पेयर्स हैं, अगर हर एक 5,000 रुपये भी टैक्स भरे, मतलब 400 कुछ रुपये पर मंथ की रेट पे भी टैक्स अगर भरे, तो हमें 600 करोड़ से ज़्यादा अतिरिक्त टैक्स आ सकता है, जो कि बहुत ही बेशकीमती है हमारे देश के निर्माण के लिए। ये बातें मैं अपने सभी टैक्स पेयर्स से करना चाहता था और ये कहना चाहता था कि आप सबका फ़र्ज बनता है कि देश के निर्माण में आप लोग सब टैक्स भरिए, अदा करिए, और सिर्फ ये कि टैक्स रिटर्न फाइल करके और उसके लिए जो उसके जो फ़ायदे हैं वो आपको मिले, सिर्फ वही नहीं, आप देश के लिए भी कुछ करिए। सर, आपको एक सवाल पूछना था कि मान लीजिए अभी तो आप समझा रहे हैं कि इसके अलावा और भी कार्रवाई के तरीके अपनाए जाएंगे या सिर्फ जस्ट सुझाव दे रहे हैं कि गुजारिश के लिए? कानूनी व्यवस्था में तो कार्रवाइयाँ सारी हैं और आप सबको पता है कि अगर कोई टैक्स इवेडर है तो उसके खिलाफ टैक्स एक्ट के तहत कानूनी कार्रवाई हो सकती है। लेकिन क्योंकि हम और ख़ास करके लुधियाना में जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की एक पहल 2.5 साल पहले शुरू हुई थी, इनकम टैक्स सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की, जिसमें लाखों स्कूल के बच्चों के साथ हमने स्वच्छ भारत स्वच्छ धन की बात की और स्कूल से सरहद तक में 8,00,000 सैनिकों के लिए हमने 8,00,000 कार्ड्स भेजे बच्चों के बनाए हुए, जो हमारी हरियाली की जो प्रोग्राम चल रही है ग्रीन प्लास्टिक इनिशिएटिव, इन सब के तहत हमने अपने टैक्स पेयर्स के साथ, अपनी जो जनता है यहाँ की उनके साथ एक वार्तालाप शुरू किया कि हम साथ मिलके व्यवस्था को सुधार सकते हैं। तो इसलिए हमारी उम्मीद ये है कि अपनी जिम्मेदारी समझते हुए सभी टैक्स पेयर्स कानून का इंतज़ार नहीं करके, कोई प्यूनिटिव एक्शन का इंतजार नहीं करके आगे बढ़ के कम से कम जो टैक्स बनता है वो तो दें, जिससे कि उनकी भी जो आय है वो भारत की अर्थव्यवस्था को और भारत की के निर्माण में वो कंट्रीब्यूट कर सके। ओके, थैंक यू।